भारत की अद्भुत इमारतें, यहाँ के उत्सव, यहाँ की संस्कृति को किसी भी स्पष्टीकरण की आवश्यकता नहीं है और इस ट्रेन ने तो भारत की शान में 4 चांद लगा दिए। इसका नाम है महाराजा एक्सप्रेस। इसकी टिकट की कीमत है 18 लाख रुपए। अब हमारे जैसे मिडिल क्लास लोग तो इस ट्रेन में सफर करना भूल ही जाए, लेकिन जरा रुकिए दोस्तों, क्यों ना इस ट्रेन की सबसे सस्ती वाली टिकट खरीदी जाए। तो मैं आपको बता दूं कि इस ट्रेन की सबसे सस्ती टिकट की कीमत है 2 लाख रुपए। अबे साले, हंसी तो जरूर आई होगी। दरअसल इस ट्रेन को विदेशी पर्यटकों के लिए बनाया गया है और ये ट्रेन किसी चलती फिरती 10 स्टार होटल से कम नहीं। तो दोस्तों, आप कब कर रहे हैं इस ट्रेन में सफर?